हमारी वेल्डिंग की तरह काम कर रहा है वेल्डिंग मशीन। तो यार गाइस, ये थी हमारी कमाल की वेल्डिंग मशीन। इससे हम बिल्कुल वेल्डिंग मशीन उसी प्रकार की, तो हमने क्या किया, हमने सिंपली एक 12 वोल्ट की बैटरी ली और उसके पॉजिटिव टर्मिनल को हमने ये रोड लगा दी। यार ये काफ़ी गर्म है, काफ़ी गर्म। हमने इसके पॉजिटिव पर ये रोड लगा दी और नेगेटिव को हमने उसी के बांध दिया जिसके हमें वेल्डिंग करनी थी। और अब जैसे ही हम लोहे की बिल्कुल उसी प्रकार वेल्डिंग मशीन की तरह काटें, और ये देखिए हमारा मरगाट बिल्कुल उसी तरह चिपक चुका है जैसे पहले था। तो यार अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसी प्रकार के हम नए जो वीडियो है वो लाते रहते हैं। तो अगर आपको सबसे पहले हमारे वीडियो देखना है तो जो बेल आइकन दिख रही है उसे आप प्रेस कर लीजिए।